हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। मेरा नाम है अशोक कुमार। मैं स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल यशु इलेक्ट्रॉनिक्स में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा जो हमारे घरों में जो डिश लगती है, बीटी जिसको बोलते हैं, उसमें ऐसी वायर यूज होती है। और इसमें दिक्कत क्या आती है कि हम ठीक से ये जो पिन होती हैं, ऐसी पिन होती हैं हमारे घर में, किसी के पास ऐसी पिन होती है, ऐसी भी होती है, ये भी होती है, ये भी होती है, ये भी होती है। तो इसको सही से लगाने का तरीका क्या है, आज मैं वही आपको बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले आपके पास एक या तो चाकू या फिर कैंची टाइप का कुछ ऐसा होना चाहिए। मेरे पास यही है। अब दोस्तों, ये तार है मोटा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। और ये तार है पतला पतला, इससे पतला तार है ये। सबसे पहले ये देखिए कि आपके पास तार कौन सा है। अगर मोटा तार है तो आपके पास ये इस तार का साइज है RG60 बोलते हैं इसको, ये RG59 है। अगर ये मोटे वाला तार अगर आपके पास है तो आपको RG60 का ही कनेक्टर लेना होगा। इसका साइज थोड़ा चौड़ा होता है। और ये 59 का कनेक्टर है, इसका साइज थोड़ा पतला होता है। तो दोस्तों, जैसे अगर आपके पास ये है तो आपको RG60 का कनेक्टर लेना पड़ेगा। तो दोस्तों, आपको इतना सा काटना है इसको, ऐसे करके इसको इतना सा छोड़ लेना है। छोड़ने के बाद थोड़ा सा इसको ऐसे, ये जो बारीक यहाँ पे स्टील के तार होते हैं, तो ऐसे दूर करना है। उसके बाद एक लॉक इसमें करा देना है दोस्तों। पहले इस लॉक का क्या होगा, जब ये पिन हमारी अंदर जाएगी ना इसको, तो ये यहाँ से दबा लेगा। अब जैसे ही लॉक मैंने डाल दिया इसके अंदर, अब मैं इसमें पिन फंसा रहा हूँ। ये पिन मैंने दोस्तों इसके अंदर फंसा दिए। अब मैं इसको ऊपर से ऐसे करके और प्लास से इसको यहाँ से दबा दूँगा दोस्तों। तो ये कनेक्टर हमारा बहुत ही अच्छा कनेक्ट हो जाएगा यहाँ पर, और हमें सिग्नल की दिक्कत नहीं होगी दोबारा। ऐसे करके ऐसे दोस्तों, अगर ये तार थोड़ा अगर आपसे ज़्यादा लंबा हो जाए तो इसको यहाँ से ऐसे कट कर सकते हैं। हमें सिर्फ इसको इतना ही रखना है, इससे ज़्यादा ना हो। तो वही बात। अब दोस्तों, इसकी बात करते हैं। इसको भी आपने ऐसे ही थोड़ा सा इसको ऐसे निकाला, ये लॉक इसके अंदर डाला, थोड़ा सा इसके स्टील वायर इसको थोड़ा सा हटा दें इसको ऐसे, किसी चाकू वगैरह की मदद से। अगर आपके पास ऐसा नहीं है, आप ऐसा भी खरीद सकते हैं दोस्तों। इसको डिश कटर बोलते हैं। ये मार्केट में 50 रुपये में आसानी से मिल जाता है। ये मैंने इसको यहाँ से कनेक्टर में डाल दिया, थोड़ा सा जोर लगा के इसको फंसाना पड़ता है। तो ये लॉक यहाँ पे आया, बहुत ही आसान है दोस्तों, आप इजीली इसको कर सकते हो। और ये दोबारा इसमें दिक्कत नहीं आएगी। कई बार इसकी वजह से रिसीवर भी खराब हो जाते हैं। ये तार थोड़ा सा लंबा हो गया तो इसको थोड़ा सा छोटा कर दें आप ऐसे। ये तो होगी दोस्तों इनकी बात। अगर आपके पास ऐसा कनेक्टर है तो आप कैसे लगाओगे, चलिए ये बता देता हूँ आपको। सबसे पहले मैं इसको निकाल देता हूँ। अगर दोस्तों ये ओरिजिनल वाला कनेक्टर होता है, इसको लगाने का तरीका क्या है, सेम तरीका इसका लगाने का है। इसमें थोड़ा सा लंबा छोड़ना पड़ेगा आपको इसको ऐसे छोड़ा, यहाँ से स्टील वायर को अलग किया। ये मेन तार से स्टील वायर जो होते हैं ना, ये वायर इससे मिलने नहीं चाहिए। स्टील में बिल्कुल पतले पतले बाल जैसे तार होते हैं। तो दोस्तों, इसको इसके अंदर जो ये पतली सी जो नली होती है ना, इसके अंदर आपको मेन तार घुसा देना है इसमें। ऐसे करके ये इस कंडीशन में आ जाएगा यहाँ पे, और फिर इसको ऐसे फंसा देना है। देखिए दोस्तों, ये टॉप क्लास लगा है बिल्कुल। दोस्तों, आप भी ऐसा अपने घर पे लगा सकते हो, तो आपको बार बार दिक्कत नहीं होगी। और इसको आप ऐसा लगाने के बाद में आप इतना भी इसको वो कर लो, बिल्कुल भी नहीं लगेगा, सॉलिड काम हो गया। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू दोस्तों।